क्या आप चाहते हैं कि यूएस सिटीजनशिप आपकी हाथों में हो बिना किसी रुकावट के तो आपको यह वीडियो जरूर देखना चाहिए यूएस सिटीजनशिप पाने की जर्नी लंबी कॉम्प्लेक्स और काफी कॉस्टली हो सकती है और इसमें कई हर्डल्स भी आते हैं लेकिन क्या होगा अगर हम आपको सबसे कॉमन मिस्टेक्स के बारे में बता दें जिनसे आप आसानी से बच सकते हैं गे? क्या होगा अगर हम आपको ऐसी टिप्स दें जो आपकी एप्लीकेशन को सक्सेस दिलाने में मदद कर सकती हैं? अगर आप चाहते हैं कि आपकी यूएस सिटीजनशिप जर्नी स्मूथ और बिना स्ट्रेस के हो तो इस वीडियो में दी गई सभी इंफॉर्मेशन को अच्छे से समझें और खुद को इस इस के लिए fully prepare करें। इस वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि हम आपको बता रहे हैं वो हर छोटी बिग मिस्टेक जो आपकी सिटीजनशिप अप्रूवल को अफेक्ट कर सकती है रेडी हैं आप अपनी यूएस सिटीजनशिप जर्नी को सक्सेसफुली कंप्लीट करने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं नमस्ते सभी को अगर आप यूएस सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखें इस वीडियो में हम उन कॉमन मिस्टेक्स के बारे में बात करेंगे जिन्हें बहुत सारे एप्लीकेंट्स करते हैं और जिनकी वजह से उनकी एप्लीकेशंस रिजेक्ट हो जाती हैं, यूएस सिटीजनशिप पाने की प्रोसेस काफी कॉम्प्लेक्स और और एक्सपेंसिव हो सकती है, और इस प्रोसेस में आपको बहुत ज्यादा एफर्ट टाइम और मनी लगाना पड़ता है यह बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है इसलिए इस जर्नी में किसी भी तरह की मिस्टेक नहीं करनी चाहिए इस वीडियो में मैं आपको उन इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में बताऊंगा जो आपके यूएस सिटीजनशिप इंटरव्यू के सक्सेस में मदद कर सकते हैं और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कुछ कॉमन मिस्टेक्स से बच सकते हैं इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि मैं आपको उन थिंग्स के बारे में भी बताऊंगा जो आपके एप्लीकेशन की अप्रूवल पर कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं डालते जब आप यूएस सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो सबसे पहला स्टेप है सिविक्स टेस्ट और ये टेस्ट काफी इंपॉर्टेंट होता है सिविक्स टेस्ट में आपको यूएस की हिस्ट्री गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन और कल्चर से जुड़े टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस का स्टडी करना होता है इंटरव्यू के दौरान इमिग्रेशन ऑफिसर आपसे दस क्वेश्चन पूछेगा और आपको कम से कम छह क्वेश्चन के करेक्ट आंसर देने होंगे यह एक ओरल टेस्ट होता है जिसमें मल्टीपल चॉइस ऑप्शंस नहीं होते और आपको सही आंसर्स देने के लिए इन क्वेश्चंस को सही तरीके से याद करना होगा इसलिए बहुत जरूरी है कि आप इन का अच्छी तरह से स्टडी करें और उनको समझें यह टेस्ट ना सिर्फ आपके एलिजिबिलिटी को चेक करने के लिए होता है बल्कि यह भी देखा जाता है कि आपने यूएस के बारे में कितना रिसर्च किया है अगर आपको सिविक्स टेस्ट के लिए हेल्प चाहिए तो हमने अपने चैनल पर इस टेस्ट से संबंधित कई हेल्पफुल वीडियोस बनाए हैं जो आपकी प्रिपरेशन को इजी बना सकते हैं इन वीडियोस में हम हर क्वेश्चन को डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो सके इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है इंग्लिश रीडिंग और राइटिंग टेस्ट यूएस सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते वक्त आपको इंटरव्यू के दौरान इमिग्रेशन ऑफिसर से तीन इंग्लिश सेंटेंसेस पढ़ने और तीन सेंटेंसेस लिखने के लिए कहा जाएगा ये सेंटेंसेस द्वारा निर्धारित सेट पर आधारित होते हैं। और इन सेंटेंसेस को सही तरीके से पढ़ने और लिखने की आवश्यकता होती है हालांकि यह टेस्ट थोड़ी इजी लग सकती है लेकिन अगर आपकी इंग्लिश रीडिंग और राइटिंग स्किल्स बहुत वीक हैं, तो आ, आपको परेशानी हो सकती है ये टेस्ट्स एक टैबलेट पर किए जाते हैं और आपको उसी टैबलेट पर सेंटेंसेस दिए जाते हैं आपको इन सेंटेंसेस को सही तरीके से रीड करना होगा और राइट करना होगा इसके लिए आपको टैबलेट पर रीडिंग और राइटिंग का प्रैक्टिस करना चाहिए क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट होता है हमारे चैनल पर हमने सैंपल सेंटेंसेस की वीडियोस बनाई हैं, जिनसे आप इन सेंटेंसेस को सही तरीके से समझ सकते हैं और उन्हें प्रैक्टिस कर सकते हैं यूएस सिटीजनशिप के लिए सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट्स में से एक ये है कि आपकी इंग्लिश स्पीकिंग और अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो इमिग्रेशन ऑफिसर आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर सकता है इंटरव्यू के दौरान इमिग्रेशन ऑफिसर आपके स्पीकिंग अंबैन और अंडरस्टैंडिंग स्किल्स का टेस्ट करेंगे और वे आपसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जिन्हें आपको सही तरीके से जवाब देना होगा अगर आपकी इंग्लिश स्पीकिंग और अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है तो आपको इस पर काम करना चाहिए इस पर्पस के लिए आप फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इंग्लिश बोलने का प्रैक्टिस कर सकते हैं इसके अलावा हमने इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस के लिए भी कुछ यूजफुल वीडियोस बनाई हैं, जिन्हें देखकर आप अपनी वोकेबुलरी और सेंटेंस स्ट्रक्चर्स को इम्प्रूव कर सकते हैं एक और बहुत कॉमन मिस्टेक जो लोग करते हैं वे है जल्दी एप्लीकेशन सबमिट करना जब आप यूएस सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होते हैं तो आप अपनी एप्लीकेशन 90 कैलेंडर डेज पहले सबमिट कर सकते हैं हालांकि आपको अपनी एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए अगर आप मैरिज बेस्ड एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आपके लिए एलिजिबिलिटी पीरियड तीन साल का होता है और अगर आप अदर कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं तो एलिजिबिलिटी पीरियड पांच साल का होता है इसीलिए आपको एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए सही डेट का वेट करना चाहिए अगर आप 90 डेज से पहले एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकती है उदाहरण के तौर पर अगर आपके एलिजिबिलिटी डेट अप्रैल फोर्थ है तो आपको अप्रैल सिक्स या अप्रैल सेवेंथ तक इंतजार करना चाहिए यूएससीआईएस ने एक अर्ली फाइलिंग कैलकुलेटर बनाया है जो आपको ये बताता है कि आप कब अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं इसलिए इस कैलकुलेटर का सही उपयोग करना बहुत जरूरी है एक और बड़ी प्रॉब्लम है इंटरव्यू मिस करना बहुत सारे एप्लीकेंट्स अपना इंटरव्यू मिस कर देते हैं और इसके कारण उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है यूएससीआईएस आपको इंटरव्यू से एक महीने पहले नोटिस भेजता है लेकिन कभी कभी यह नोटिस पोस्टल सर्विस की वजह से सही समय पर नहीं पहुंचता इसलिए आपको एक ऑनलाइन यूएससीआईएस अकाउंट बनाना चाहिए, ताकि आप अपनी एप्लीकेशन और इंटरव्यू स्टेटस को ट्रैक कर सकें इसके अलावा अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं और आपका इंटरव्यू मिस हो जाता है तो आपको तुरंत यूएससीआईएस से कांटेक्ट करना चाहिए और नया इंटरव्यू स्केडूल करना चाहिए कई लोग अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक नहीं करते और फिर उनका इंटरव्यू मिस हो जाता है जिससे उनकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकती है इसलिए हमेशा अपने ऑनलाइन यूएससीआईएस अकाउंट को रेगुलरली चेक करें और किसी भी इश्यू से बचने के लिए अपनी इंटरव्यू डेट पर ध्यान दें मैरिज बेस्ड एप्लीकेंट्स के लिए यह बहुत जरूरी है कि वे अपनी मैरिज स्टेटस को सही रखें अगर आपकी शादी में कोई बदलाव आता है जैसे कि डिवोर्स या सेपरेशन तो आपकी एलिजिबिलिटी बदल सकती है अगर आप मैरिज बेस्ड एलिजिबिलिटी से यूएस सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अपने यूएस सिटीजन स्पाउस के साथ मैरिड रहना होता है और आपको एप्लीकेशन प्रोसेस के दौरान एक साथ रहने की जरूरत होती है अगर आप बीच में अलग हो जाते हैं तो आप मैरिज बेस्ड एलिजिबिलिटी खो सकते हैं और आपको फिर से फाइव ईयर एलिजिबिलिटी पर अप्लाई करना होगा अगर आपका मैरिटल स्टेटस बदलता है तो आपको यूएससीआईएस को तुरंत नोटिफाई करना चाहिए यूएस सिटीजनशिप के लिए एक और बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है फिजिकल प्रेजेंस और कंटिन्यूस रेजिडेंस का पालन करना जब आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यह साबित करना होता है कि आपने यूएस में एडिकुएट टाइम बिताया है और आपकी कंटिन्यूस रेजिडेंस बनी हुई है आपको कम से कम आधा टाइम यूएस में रहना होता है और यह साबित करना होता है कि आपने यूएस को अपना प्राइमरी रेजिडेंस माना है अगर आप लंबे समय तक बाहर गए हैं तो आपको यह साबित करना होगा कि आपकी यूएस रेजिडेंस अबेंडेंड नहीं हुई है सिलेक्टिव सर्विस रजिस्ट्रेशन भी मेल एप्लीकेंट्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है तान से, के सभी मेल एप्लीकेंट्स को यूएस गवर्नमेंट के सिलेक्टिव सर्विस में रजिस्टर करना अनिवार्य होता है अगर आपने इसे नहीं किया तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकती है यह फेडरल रिक्वायरमेंट है और इसे तुरंत पूरा करना होता है अगर आपने इसे छोड़ दिया है तो आपको यूएससी के साथ अपना रजिस्ट्रेशन अपडेट करना होगा यूएस सिटीजनशिप के लिए गुड मॉरल कैरेक्टर का होना भी बहुत जरूरी है अगर आपके खिलाफ कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकती है आपको यह साबित करना होता है कि आपने यूएस में रहते हुए कोई गलत काम नहीं किया है अगर आपके पास क्रिमिनल रिकॉर्ड है तो आपको पहले इमिग्रेशन अटर्नी से सलाह लेनी चाहिए इसके अलावा आपको यह भी साबित करना होगा कि आपने अपने टैक्सेस और चाइल्ड सपोर्ट पेमेंट्स को समय पर भरा है क्योंकि यह दिखाता है कि आप एक रिस्पॉन्सिबल और ऑनेस्ट पर्सन हैं। इस सिटीजनशिप एप्लीकेशन में टैक्सेस और चाइल्ड सपोर्ट पेमेंट्स का सही तरीके से भरना बहुत महत्वपूर्ण तो है अगर आपने टैक्सेस या चाइल्ड सपोर्ट पेमेंट्स नहीं भरे तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकती है आपको ये साबित करना होगा कि आपने अपने फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को पूरी तरह से निभाया है अगर आपने कोई टैक्स या चाइल्ड सपोर्ट पेमेंट नहीं किया है तो आपको प्रूफ देना होगा कि आपने पेमेंट प्लान सेट किया है या पहले से ही कोई पेमेंट्स किए हैं आज के वीडियो में हमने यूएस सिटीजनशिप इंटरव्यू के बारे में कुछ सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स और गाइडलाइंस कवर किए हैं हमने आपको यह बताया कि किस तरह की मिस्टेक्स एप्लीकेंट्स करते हैं और कैसे आप इनसे बच सकते हैं इस वीडियो का उद्देश्य आपको पूरी जानकारी देना था ताकि आप आसानी से अपने यूएस सिटीजनशिप इंटरव्यू को पास कर सकें हमें उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको बहुत सारी हेल्पफुल जानकारी मिली होगी और अब आप कॉन्फिडेंट होंगे कि आप अपनी एप्लीकेशन को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं और अप्रूवल प्राप्त कर सकते हैं